क्या दोस्तों आप भी चाहते हैं कुछ अच्छी रिंगटोन्स को यहाँ पे लगाना अपने फ़ोन में, जो कि 2021 की न्यू रिंगटोन्स है? तो आप कैसे लगाएंगे आज की इस वीडियो में, और इस वीडियो में आपको आज मैं बता दूंगा। तो दोस्तों ऐप का लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूँगा, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। 2021 तो ये सिर्फ 2 MB का ऐप है। यहाँ पे इसको आपको इंस्टॉल करना है, उसके बाद इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारी कैटेगरीज में आप रिंगटोन को यहाँ पे ले सकते हैं। ये देख सकते हो इतनी सारी रिंगटोन्स यहाँ पे आ चुकी हैं, और यहाँ पर आप कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर फ़नी, स्कैरी, काफ़ी तरीके की, ठीक है, पर्सनल। तो जिनको आप डाउनलोड करोगे वो पर्सनल में आएंगे। तो जैसे ये रिंगटोन्स हैं यहाँ पे, तो काफ़ी सारी रिंगटोन्स हैं। तो आप इनको जो यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देख सकते हो रिंगटोन का ऑप्शन आ गया है। अलार्म रिंगटोन, कॉन्टैक्ट रिंगटोन, आप जिस तरीके से करना चाहे कर सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों ऊपर देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोड का आइकन आ रहा हुआ है, ये इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर स्टोरेज की परमिशन ये मांगेगा और उसको अलाउ कर देना, और ये आपके यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। जब भी आपके यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी तब आपको इसको जो है कुछ इस तरीके से आना है अपने पर्सनल वाले ऑप्शन पर, यहाँ डाउनलोड होगा। यहाँ पर ये आपकी रिंगटोन डाउनलोड होती है। तो इनको आप आराम से सेट भी कर सकते हैं, आप बिना डाउनलोड करे भी सेट कर सकते हैं बड़ी इजीली।